बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम हैं ज़ेबा खान, ज़र्टी खान इजी फूड। और आप सब कैसे हैं? अल्लाह ताला आप सबको सुकून और खुशियाँ अता फ़रमाए, आमीन। आज हम आपके लिए मज़ेदार चाइनीज़ बिरयानी की रेसिपी लाए हैं। इसको मज़ेदार कैसे बनाते हैं और हम आपको इसको बहुत ही इजी तरीके से बनाना भी बताएंगे। तो आप रेसिपी को पूरा आखिर तक देखें और इसको पूरा फॉलो करें तो आपकी बिरयानी ऐसी ही बनेगी हमारी तरह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम कढ़ाई में 3 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डालेंगे और इसमें एक छोटी प्याज चॉप की हुई उसको डालकर हल्का सा फ्राई करेंगे। और फिर हम इसमें चिकन डाल देंगे। चिकन की हमने बोटियां की हुई हैं, ये हाफ़ kg होगा। और इसमें हम 1 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल देंगे और अच्छा सा फ्राई करेंगे। और उसके बाद हम इसमें एक आलू जिसको हमने लंबाई में काटा हुआ है और अच्छा सा वॉश भी किया हुआ है, तो 2 गाजरें इनको डाल के भी इसके साथ फ्राई कर लेंगे। और फ्लेम को हमने मीडियम टू लो पे रखा है। चाइनीज़ बिरयानी बना रहे हैं तो अब हम इसमें चाइनीज़ सॉस डालेंगे, 4 टेबलस्पून चिली सॉस और 3 टेबलस्पून हम इसमें सोया सॉस डालेंगे। 2 टेबलस्पून विनीगर वाइट सिरका डालेंगे और हाफ़ टेबल स्पून हम इसमें ब्लैक पेपर पिसी हुई डालेंगे, यानी खाने वाला बड़ा चमचा। ब्लैक पेपर के बाद अब हम इसमें हाफ़ टेबल स्पून नमक डालेंगे, 1 टेबल स्पून हम इसमें चिली फ्लेक्स डालेंगे और 4 टेबल स्पून हम इसमें केचप के डालेंगे। केचप ये हमारा होममेड है, इसकी रेसिपी हमारे चैनल पे मौजूद है, आप उधर विज़िट कर सकते हैं। चिकन, गाजर, आलू फ्राई करने से काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो गए हैं, पर यह भी सही गले नहीं, तो इनको ढककर हम 5 मिनट लो फ्लेम पर पकाएंगे और बाद में हम इसमें कुछ वेजिटेबल और भी डालेंगे। और दूसरी फ्लेम पर हम चावलों की तैयारी कर लेते हैं। ये हाफ़ कप हमने कुकिंग ऑयल डाला है एक देगचे में और उसमें हमने एक छोटी प्याज को चॉप करके डाला है और इसको फ्राई करेंगे हल्का सा। प्याज हल्की सी फ्राई हो गई है। अब हम इसमें 1 टेबल स्पून ग्राइंड जिंजर और गार्लिक को डालकर इसको भी फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को हमने मीडियम टू लो पे रखा है। जिंजर और गार्लिक का कच्चापन दूर करने के बाद अब हम इसमें 3 गिलास पानी डालेंगे और जब पानी में एक बॉईल आ जाएगा तो हम इसमें चावल डालेंगे। चावल आप जैसे भी बनाएं, गर्म पानी में डालेंगे तो ये जल्दी तैयार हो जाते हैं। चावल हमारे 3 गिलास हैं जिनको हमने अच्छा सा वॉश करके 30 मिनट पहले ही भिगो के रख दिया था पानी में, तो ये अच्छे से सॉफ्ट भी हो गए हैं। तो चावलों को हमेशा भिगो के रखें पकाने से पहले, तो ये अच्छे बनते हैं। 3 टेबल स्पून इसमें नमक डालेंगे। और एक बात जो आप अक्सर भूल जाते हैं, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और जिन्होंने कर लिया उनका बहुत थैंक्स। चावल जितनी देर में दम पे आते हैं हम वेजिटेबल को देख लेते हैं। 5 मिनट हो गए हैं और ये पकते हुए इनको चिकन, आलू, गाजर ये सॉफ्ट हो गए हैं। और अब हम इसमें बकाया की वेजिटेबल डाल देंगे। इसमें हमने एक शिमला मिर्च जिसको हमने लंबाई में काटा है उसको डाल दिया है, तो ये सॉफ्ट जल्दी हो जाती हैं, इसलिए हम इनको आखिर में डाल रहे हैं। शिमला मिर्च के बाद अब हम इसमें 1 कप बारीक कटी हुई बंद गोभी भी डाल देंगे। बंद गोभी और शिमला मिर्च आपको पता है जल्दी फ्राई हो जाती हैं और जल्दी गल जाती हैं, बस हम इनको 1 से 2 मिनट पकाएंगे यानी फ्राई करेंगे और ये गल जाएंगी। और फिर हम चावलों की तरफ चलते हैं। चावल दम पे आ गए और अब हम इसमें से आधे चावल एक बाउल में निकाल लेंगे और फिर हम आपको रेसिपी का अगला प्रोसेस बताएंगे। आधे चावल जो देगचे में रह गए थे इनको देगचे में अच्छा सा फैला देंगे और जो चिकन और वेजिटेबल का मसाला हमने तैयार किया इस सब मसाले को चावलों पर डालकर इसको भी अच्छा सा फैला देंगे। और फिर हमने जो चावलों को बाउल में निकाला था आधे, इनको मसाले के ऊपर डालकर अच्छा सा मसाले को कवर कर देंगे। और चावलों के ऊपर अब हम इसमें हरा धनिया बारीक कटा हुआ और 3 से 4 अदद हरी मिर्चें जिनके हमने 2 पीस कर लिए इनको डालकर फूड कलर भी डालेंगे येलो कलर का। और हमने इसमें 4 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल भी डाला है जिससे चावल तैयार होंगे तो बहुत शाइनिंग होगी और दम पे अब लगेंगे। फ्लेम के ऊपर हमने तवा रखा और उसके ऊपर हमने देगचे को रखा और ढककर हमने 10 मिनट इसको दम लगाया। और 10 मिनट के बाद अब हमने खोला है तो माशाल्लाह ज़बरदस्त, सुभान अल्लाह, बहुत ही मज़ेदार हमारी ये चाइनीज़ बिरयानी तैयार हो गई है। और अभी हम आपको इसको प्लेट में डालकर दिखाते हैं। और जब आप इसको रमज़ान में बनाएंगे
तो सब घर वाले बहुत खुश होकर मज़े ले लेकर खाएंगे। रोज़ेदारों को मज़ा आ जाएगा। ऊपर से हमने इसके बॉयल अंडों से गार्निश भी कर दिया है, जिससे ये और मज़ेदार भी हो गई है। आप इस तरह बनाएं और खाएं, खुश रहें, अपना ख्याल रखें, दुआओं में हमें याद रखें और अब दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।